जो दिमाग की औषधियाँ हैं, दिमाग को ताकत देने वाली जो चीज़ें हैं, उसमें भी अश्वगंधा का प्रयोग हम लोग करते हैं आयुर्वेद में। अश्वगंधा रिष्ट, अश्वगंधा चूर्ण आदि बहुत सारी दवाइयाँ आयुर्वेद में बनती हैं। और जो मस्तिष्क की औषधि है, ताकत देने वाली जो दवाई है, मेधा क्वाथ है, मेधावटी है, उसमें भी हम इसको डालते हैं और हमने देखा है इसका जो प्रभाव है बहुत बहुत ही अच्छा है। तो आप घर में भी इस अश्वगंधा को खांसी में भी प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि बहुत कम लोग जानते हैं कि अश्वगंधा खांसी में भी प्रयुक्त होती है। तो आप इसको काढ़ा बना करके इसके जड़ों को कूट करके थोड़ा सा आप उबाल करके चाय की तरह से भी आप इसको पी सकते हैं। खांसी के लिए यह अश्वगंधा एक दिव्य औषधि है।